आपने बहुत से कुत्ते देखे होंगे लेकिन ऐसा कुत्ता कभी नहीं देखा होगा। इसका सीक्रेट वीडियो के एंड में पता चलेगा। ये है ब्लूटूथ साहब। ये हमें एक दुकान के बाहर मरने की हालत में मिले थे। अगर इसको घर नहीं लाते तो ये भूख और प्यास के कारण मर ही जाता। कल शाम जब मैं और प्लूटी घूमने गए तो डेजी और ब्लूटूथ को भी साथ ले लिया। देखो डेजी और ब्लूटूथ दोनों की चलने की स्टाइल एक जैसी है। डेजी को तो बोल सकते हैं कि ये कैटवॉक में चल रही है, लेकिन ब्लूटूथ की कौन सी स्टाइल है कमेंट में बताना। डेजी और ब्लूटूथ आपस में सूंघने लगते हैं। लगता है डेजी प्लूटो को धोखा देकर ब्लूटूथ की गर्लफ्रेंड बन जाएगी। ये ब्लूटूथ प्लूटो को भी डरा कर रखता है। और देखो इसकी लाल लाल आंखें। ये कोई सी ब्रीड का डॉग है जिसको पहले किसी ने अडॉप्ट किया और फिर उसको छोड़ दिया। एक बात बोलना चाहूंगा कि अगर औकात ना हो तो डॉग को पाला भी मत करो। अगर पाला करो तो जिंदगी भर साथ रखा करो, क्योंकि पहले तो तुम उन्हें पालते हो फिर सड़क पर छोड़ देते हो। और देखो ब्लूटूथ की एक खास बात।